بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات و خواتین، آپ کے علم میں ہے کہ ہر ماہ کے دوسرے اتوار کو یہاں القرآن کورسز سینٹر میں القرآن کورسز نیٹورک پاکستان کے زیر اہتمام درس قرآن و حدیث کا سلسلہ منعقد کیا جاتا ہے. آج کا درس قرآن و حدیث بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے، اور ہمارے آج کے مدرس جامعہ معہد الخلیل الاسلامی کے مفتی و استاد الحدیث اور جامعہ السعید کے مہتمم جناب مفتی سعید احمد صاحب ہیں، اور ان کا موضوع ہے خوابوں کی تعبیر کی شرعی حیثیت. بڑا ہی اہم موضوع ہے، اور اس حوالے سے لوگوں کی کیفیت بھی بڑی عجیب و غریب ہے. دو انتہاؤں کی طرف سے ہے، ایک انتہا یہ ہے کہ بالکل ہی انکار کرتی ہے تعبیر کا، ایک انتہا ایسی ہے کہ تعبیر میں مبالغہ آ رہی. تو متوسط راہ کیا ہے، اور شرعی نقطۂ نگاہ سے ہمیں کس راہ کا انتخاب کرنا چاہیے، اس حوالے سے حضرت مفتی صاحب آج گفتگو فرمائیں گے. جن پوائنٹس اور جن اہم نکات کو زیر بحث لایا جائے گا آج، وہ کچھ اس طریقے سے ہیں. نمبر ایک، علم تعبیر قرآن و حدیث کی روشنی میں. نمبر دو، خوابوں کی اقسام. نمبر تین، خواب میں انبیاء علیہم السلام، صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم اور فرشتوں کی زیارت اور ان کی تعبیر. نمبر چار، کیا خواب میں اللہ تعالی کی زیارت ممکن ہے. نمبر پانچ، اچھے اور برے خواب اور ان کی شناخت. نمبر چھ، جھوٹے خواب بیان کرنا قرآن و حدیث کی روشنی میں. نمبر سات، خواب کس سے بیان کیا جائے. نمبر آٹھ، خواب اور توہم پرستی. نمبر نو، معبر یعنی تعبیر بتانے والا، اس میں کن آداب و شرائط کا پایا جانا ضروری ہے. نمبر گیارہ، خواب میں شیطانی تصرف. نمبر تیرہ، برے خوابوں کا آنا اور ان کا سد باب. نمبر چودہ، تعبیر خواب کے بیان کو پیشہ بنانے کی شرعی حیثیت. میں حضرت مفتی صاحب سے گزارش کروں گا کہ مذکورہ موضوع پر درس قرآن و حدیث کا آغاز فرمائیں. جزاکم اللہ. ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين، قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. عن عبادة بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ قال قلت یا نبی اللہ قول اللہ لہم البشرا فی الحیات الدنیا
وقال سألتني عن شيء ما سألني الله أحد قبلك أو أحد من أمتي قال هي الرؤيا الصالح يراه المسلم أو ترى له. میرے محترم دوستو اور بزرگو, اللہ جل شانہ نے آج ہمیں موقع عطا فرمایا ہے ہم خوابوں کے سلسلے میں کچھ بات کریں تاکہ اس بارے میں حقیقت کیا ہے یہ ہماری سمجھ میں آ جائے. عام طور پر ایک طبقہ یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ خواب صرف توہم ہوتا ہے, توہم کے علاوہ کچھ نہیں, یعنی ایک وہم ہے انسان کا, اور ان کی رائے یہ ہوتی ہے کہ توہم کے پیچھے نہیں جانا چاہیے. جتنا توہم کے پیچھے جائیں گے اتنا انسان پریشان ہوگا, یہ ایک رائے ہے. لیکن قرآن و حدیث جو ہمیں بتلاتے ہیں وہ یہ ہے کہ قرآن نے خواب کے بارے میں تقریباً 7 خواب قرآن نے خود نقل کیے ہیں, اور 7 خوابوں کو نقل کر کر بتلایا ہے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خواب نظر آیا. اسی طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے خواب ذکر کیے, 2 قیدیوں کے خواب ذکر کیے, اسی طرح بادشاہ وقت جو تھا یوسف علیہ السلام کے زمانے کا اس کا خواب نقل کیا. تو قرآن نے تقریباً 7 خواب ذکر کیے ہیں جو قرآن پاک میں موجود ہیں. اس لیے معلوم اگر خواب کی کوئی حقیقت نہیں تھی تو اللہ کا قرآن کبھی نہیں بیان کرتا. اللہ کے قرآن کا بیان کرنا دلیل ہے کہ خواب ایک حقیقت ہے. اصل میں علماء فرماتے ہیں کہ انسان جب سوتا ہے نا تو سونے کے بعد بعض دفعہ تو یہ ہوتا ہے کہ اس کا پیٹ بہت بڑا ہوتا ہے, بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ پیٹ درمیانہ بھرا ہوتا ہے, اور رات کے آخری حصہ جب آتا ہے تو وہ کھانا ہضم ہو چکا ہوتا ہے, اور جب کھانا ہضم ہو جاتا ہے تو جو روح ہے نا انسان کی, یہ روح جو ہے اللہ نے دی ہے, یہ انسان کے جسم سے نکلتی ہے اور نکلنے کے بعد عالم بالا کی سیر کرتی ہے, اور عالم بالا کی سیر کرتی ہے لوح محفوظ کا چکر لگاتی ہے, لوح محفوظ کو دیکھتی ہے, کیونکہ روح کا تو اللہ نے خود قرآن پاک میں بتلایا ہے کہ ہم انسان کی روح موت میں نکال لیتے ہیں. جب روح نکلتی ہے پھر فرمایا ہم لوٹا بھی دیتے ہیں, جن کا فیصلہ ہو جاتا ہے موت کا ان کی روک لیتے ہیں, اور جن کی موت کا فیصلہ نہیں ہوتا اس کی روح کو واپس اس کے جسم میں ڈال دیتے ہیں. یہ اللہ کے قرآن نے ہمیں خود بتلایا. تو معلوم ہے یہ روح جب نکلتی ہے یہ نکل کر عالم بالا کی سیر کرتی ہے, عالم بالا کا چکر لگاتی ہے, اور لوح محفوظ کے اندر جو کچھ اللہ نے لکھا ہوتا ہے وہ سب دیکھنے کی کوشش کرتی ہے. تو جب یہ روح وہاں دیکھتی ہے چیزوں کو, اللہ جل شانہ نے جو لکھے ہوئے حالات ہیں 1 سال بعد, 2 سال بعد, 3 سال بعد, 40 سال بعد جو حالات پیش آنے ہوتے ہیں, عام طور پر روح اس کا مشاہدہ کرتی ہے. اور جب مشاہدہ کرتی ہے تو وہ لکھا ہوا جو ہے ایک خواب کی شکل اختیار کر لیتا ہے, اور جب وہ خواب کی شکل اختیار کرتا ہے تو انسان کو خواب آنا شروع ہوتا ہے, اور پھر اس خواب کے اندر وہ کچھ دکھایا جاتا ہے جو انسان کو عام طور پر معلوم نہیں ہوتا, وہ کچھ دکھایا جاتا ہے. پھر وہ آدمی کسی کو پوچھتا ہے کہ بھئی یہ میں نے خواب یہ دیکھا ہے اس کی تعبیر کیا ہے, اور خوابوں کی تعبیر کی حقیقت کے بارے میں یہ بات یاد رکھیے, احادیث کی کتابوں میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ فجر کی نماز پڑھتے تھے اور پڑھ کر سلام پھیرنے کے بعد لوگوں کی طرف منہ کر کے بیٹھ جاتے, اور پھر لوگوں کو یہ کہتے کہ آج رات جس نے خواب دیکھا بتلائے, میں اس کی تعبیر دوں گا. تو صحابہ اس وقت پھر خواب بیان کیا کرتے تھے اپنے, کوئی کہتا تھا مجھے یہ خواب نظر آیا, کوئی کہتا تھا مجھے یہ خواب نظر آیا, تو جو خواب صحابہ بتلاتے رہتے اللہ کے نبی جواب دیتے رہتے, اور ایسے عجیب عجیب خواب ہوتے کہ اللہ کے نبی ان کی تعبیرات دیتے رہتے,
और फिर कुरान पाक में और अहदीस में आता है, कुरान पाक में एक आयत है लहुमुल बुशरा फिल हयात दुनिया व फिल आखिरा। ये उबादा इब्ने साबित रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि मैंने कहा या रसूलल्लाह, कुरान की ये आयत जो आई है लहुमुल बुशरा फिल हयात दुनिया व फिल आखिरा, इसका क्या मफहूम है? इस आयत का तर्जमा यह है कि उनके लिए बशारत है दुनिया में भी और आखिरत में भी। तो या रसूलल्लाह, ये किसको बशारत दी जा रही है, किसके बारे में ये कहा जा रहा है कि उनके लिए बशारत है? तो अल्लाह के नबी ने इसकी तफसीर करते हुए फरमाया कि ये मुराद इससे वो ख्वाब हैं जो इंसान को आते हैं खुद या किसी को अल्लाह दिखाता है किसी के लिए। कभी तो इंसान को खुद आ जाता है कोई ख्वाब, उसमें इंसान को कोई ना कोई बात कही जाती है, कोई बात अल्लाह की नेमत जो उसको मिलने वाली होती है उसका उसके सामने इजहार किया जाता है किसी शक्ल में। ये कोई ज़रूरी नहीं होता कि आम शक्ल हो, वो किसी शक्ल में वो इजहार किया जाता है कि अल्लाह तुम्हें ये नेमत देंगे। अब वो ताबीर देने वाले का होता है कि वो ताबीर देता है कि क्या मिलेगा, मिलेगा नहीं मिलेगा, नुकसान होगा या नहीं होगा, ये ख्वाब की ताबीर देने वाले पर होता है। तो गोया हुजूर ने फरमाया कि ये बशारत वो है जो अल्लाह ईमान वालों को खुद दिखाते हैं कि तेरा मकाम ये है। जब वो मकाम मिल जाता है तो खुश होता है इंसान, अल्लाह का शुक्र अदा करता है कि अल्लाह ने मेरे लिए अच्छा मकाम रखा है। और फरमाया कभी ऐसा भी होता है कि किसी दूसरे को दिखाया जाता है किसी दूसरे के लिए। आपके भाई ने ख्वाब देख लिया, अब आपने भाई ने ख्वाब देखा, उसने कहा मैंने आपके लिए ही देखा, अब उसकी ताबीर बाद में बहुत अच्छी होती है, आपके लिए खुशी का होता है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी आपने बताया, अल्लाह आपको जजाय खैर दे। और बार दफा ऐसा होता है कि वो ख्वाब की ताबीर ऐसी आपको खतरनाक लग रही होती है, अब आप खुद तो समझ रहे हैं कि ये ख्वाब बहुत बुरा है, लेकिन जब ताबीर देने वाले के पास जाते हैं तो वो कहते हैं कि इससे बेहतर ख्वाब ही कोई नहीं। तो ये असल ऐसे मामलात हैं कि जो आम आदमी समझ नहीं सकता। ये अल्लाह जल्ला शानु ने मलका किसी किसी को दिया होता है, हर आदमी के पास ये नहीं है। इसलिए उम्मत में चंद लोग ऐसे गुजरे हैं जिनके बारे में मशहूर व मारूफ है, एक इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह है, उनके बारे में मशहूर है कि ख्वाब की ताबीर देने में अल्लाह ने बहुत ऊंचा मकाम उनको अता किया था। एक इमाम इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह अलैह हैं जो बहुत बड़े आदमी हैं और उनकी ताबीर जो है इतनी वाज़े होती है कि यहाँ तक उन्होंने ताबीर के उसूल लिखे कि ताबीर किस तरह दी जाती है, ताबीर देने वाला कैसा होना चाहिए और ताबीर के तरीके क्या हैं। तो उन्होंने एक पूरी किताब लिखी है जो बाजार में आम मिलती है, ताबीर रोया के नाम से है, उसमें बहुत सारी बातें ताबीर के बारे में आ गई। इसलिए ताबीर को कभी जो ख्वाब का फन है ना, इसको कभी सिर्फ वहमा नहीं समझना चाहिए। ये अल्लाह के नबी की तकसीम जहन में रखनी चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाबों को तीन किस्म पर तकसीम किया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नुमाए लोगों, ख्वाब तीन किस्म के होते हैं। अब ये तकसीम याद रहेगी तो इंशाल्लाह आपको बहुत सी परेशानियों से निजात मिल जाए। फरमाए एक ताबी, एक तो ख्वाब वो होता है कि अल्लाह जल्ला शानहु उसको उसके बशारत देना चाहते हैं, उसके किसी मामले पर खबरदार करना चाहते हैं और रूह आलमे बाला का वो मुशाहिदा कर रही होती है, आलमे बाला को देख रही होती है। फरमाया उस वक्त जो ख्वाब नजर आता है वो हकीकत होता है, वो सच्चा होता है। उसकी ताबीर के लिए किसी अहले फन के पास जाना चाहिए, हर आदमी के पास ताबीर के लिए नहीं जाना चाहिए। इसलिए यहाँ एक सवाल ये भी है कि ताबीर किससे पूछी जाए। तो याद रखो अल्लाह के नबी ने खुद फरमाया है कि ताबीर जब भी किसी से पूछो या तो वह आलिम हो या अकलमंद हो। अकलमंद और आलिम से ताबीर पूछनी चाहिए, अकलमंद और आलिम के अलावा ताबीर नहीं पूछनी चाहिए। बाद हदीसों में हमें हबीब और लबीब का लफ्ज आता है कि तुम्हारा खैरखार दोस्त हो और अकलमंद भी हो उससे ताबीर पूछो। इससे मालूम हुआ कि अगर वो अकलमंद दोस्त नहीं है, बेवकूफ दोस्त है, तो उसके भी ताबीर कभी नहीं पूछनी चाहिए। हमेशा ताबीर पूछने के लिए अकलमंदी, इल्म और गोया खैरखा होना, ये तीन चीजें होंगी तो इंशाल्लाह ताबीर देने वाला जो ताबीर देगा अल्लाह अक्सर वैसा कर दिया करते। लेकिन आपने किसी जाहिल से ताबीर पूछ ली,
किसी बेवकूफ से ताबीर पूछ ली। अब वो उसने ताबीर पूरी, उसको फन तो आता नहीं था, बात वो समझता नहीं था, या ताबीर देने के तरीके तो उसको मालूम नहीं थे, उसने ताबीर दे दी, वो ताबीर उसी तरह वाकया हो गई। अब आप परेशान हो रहे हैं, और फिर परेशानी इतनी आती है बाद दफा कि इंसान बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसलिए ये बात याद रखिए कि ताबीर जब भी लें अकलमंद से लें, आलिम से लें, और आपका दोस्त और खैरख्वाह उससे लें। कभी भी आपका दुश्मन हो उससे कभी ताबीर ना लें, आपको आलिम ना हो उससे कभी ताबीर ना लें, अकलमंद ना हो कभी उससे ताबीर ना लें, कि उसका नतीजा खतरनाक निकलेगा। क्योंकि ताबीर ऐसा एक बारीक फन है, अल्लाह के नबी ने फरमाया अला रिजलिन ताएरिन, कि ये परिंदे के पांव के ऊपर होती है ताबीर। मतलब क्या है अल्लाह के नबी का अला रिजलिन ताएरिन का मतलब ये है कि जितना परिंदा अगर उसके पांव पर कोई चीज रखी है ना, तो वो अगर पांव हिलाएगा तो वो चीज गिर जाएगी। तो फरमाया कि ताबीर देने वाला जब ताबीर दे देगा, ताबीर अक्सर उतना वाकया हो जाती है। अब वो अकलमंद आदमी है, गलत बात की ताबीर भी सही अंदाज में देगा। वो कभी भी आप इस तरह ताबीर नहीं देगा, खुदा ना खास्ता कि आपका घर तबाह हो जाए। वो ताबीर देगा तो बहुत अच्छे अंदाज में देगा, उस बात को ऐसे अंदाज में बयान करेगा ताकि आपको परेशानी लायक ना हो। मिसाल मशहूर है, एक बादशाह, उसने ख्वाब देखा, उसने देखा कि मेरे सारे दांत टूट गए। अभी उसने ख्वाब देखा कि मेरे सारे दांत टूट गए। अब एक मुआबिर को बुलाया, कहने लगा इसकी ताबीर क्या है। उसने कहा तेरा खानदान सारा मर जाएगा, सारा खानदान तेरा मर जाएगा। क्योंकि दांत जो होते हैं वो आमतौर कबीला, खानदान, दोस्त अहबाब, जिनसे ज्यादा ताल्लुक हो, जिससे इंसान को मजबूती हासिल होती हो। क्योंकि दांतों के जरिए इंसान एक मजबूती हासिल करता है, अपना खाना पीना अपनी हर चीज उस दांतों के जरिए करता है। तो इससे मतलब ये हुआ कि जो तुम्हारे खानदान के लोग हैं सब मर जाएंगे। वो कहने का तेरा अल्लाह तबाह करे, तूने कैसी ताबीर दे दी, पूरे खानदान को तबाह कर दिया। अब उसको तसल्ली तो हो नहीं रही थी। फिर एक दूसरे आदमी को बुलाया, उसको कहने लगा कि जी मैंने ये ख्वाब देखा, इसकी ताबीर क्या होगी। उसने कहा बादशाह सलामत अल्लाह आपको लंबी उम्र अता करेंगे। बात तो वही आई, लंबी उम्र अता करेंगे, सारे खानदान के मरेंगे तो लंबी उम्र होगी, इसके बगैर लंबी उम्र कैसे हो सकती है। तो यानी बात वही थी, लेकिन बात का अंदाज ऐसा था कि एक बात जो है इंसान को परेशान कर देगी और उसके लिए नुकसान का बायस बन जाएगी, और दूसरी बात उसके लिए खुशी का बायस बन जाएगी। तो यानी यूं ताबीर देना कि तेरी जिंदगी लंबी होगी, तू बहुत देर तक जिंदा रहेगा, यानी मतलब यह हुआ खानदान के सब लोग मर जाएंगे तब तेरी मौत आएगी। अब एक ताबीर तो ये हो गई, लेकिन उसने जिक्र नहीं किया कि तुम्हारे खानदान के मर जाएंगे, बस ये कहा तेरी उम्र लंबी होगी, और दूसरे ने कहा तेरा सारा खानदान मर जाएगा। अब ताबीर तो, अब ये देखिए इस तरह ताबीर देना, अकलमंद आदमी जो होता है ना, वो जब ताबीर देता है तो वो देख कर देता है कि इसको किस तरह बयान किया जाए कि इसका नुकसान अगर हो भी रहा हो तो कम अज कम इसको उससे परेशानी ना हो, और इसको ऐसे तरीके से बतलाया जाए कि ये आदमी अपनी बात को खूब अंदाज में क्या कर ले, समझ मिले और उस पर अमल भी कर ले। इसलिए अल्लाह हम सबको तौफीक दे, इस फन की बारीकियां बहुत हैं। और फिर होता यह है, जैसा मैंने बताया अल्लाह के नबी ने तीन किस्म के ख्वाब बयान किए। फरमाया एक ख्वाब होते हैं जो जिस तरह मैंने बताया आलम बाला का मुशाहिदा रूह कर रही है, आलम बाला में लिखा हुआ उसने देख लिया, वो लाजम तो आलम बाला में वही लिखा जो कल अल्लाह ने करना है, वो अब ख्वाब की शक्ल में इसके सामने आ गया। अब होना तो वही है जो लिखा हुआ आलम बाला में, उसके खिलाफ तो हो नहीं सकता। अब ये ताबीर देने वाले का काम होता है कि वो किस तरह ताबीर दे। तो ऐसे ख्वाब आमतौर पर सच्चे होते हैं और ख्वाब झूठे नहीं होते। और दूसरे ख्वाब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाज़ ख्वाब ऐसे होते हैं कि वो इंसान के दिन भर के ख्यालात होते हैं,
जो इंसान सोच रहा है, काम कर रहा है, दिल मुतवज्जे है, ज्यादा दिल उसमें लगा हुआ है, खूब गौर व फिक्र कर रहा है, अब वो रात को ख्वाब वही शक्ल में नजर आने लग जाता है। इसलिए बहुत दफा देखा बच्चा कुरान पाक याद कर रहा है ना, तो वो रात को ख्वाब देखता है कि मैंने सूरह यासीन पढ़ी, मैंने सूरह मुल्क पढ़ी। अब वो क्योंकि दिन भर उसका काम ये है, मशगला ये है, तो उसको ख्वाब भी रात में ऐसे ही नजर आते कि मैं कुरान पढ़ रहा हूं, मैं सूरह यासीन पढ़ रहा हूं, मैं फला सूरत पढ़ रहा हूं। ऐसे ख्वाबों की कोई ताबीर नहीं होती, ये सिर्फ ख्यालात होते हैं और इन ख्यालात जो है ये एक ख्वाब की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। इसलिए कुरान पाक ने ये बात एक जगह लिखी है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने में जो बादशाह था उसका नाम वलीद इब्ने रैयान था। अब वो बादशाह ने ख्वाब देख लिया, ख्वाब क्या देखा कि जी 7 मोटी ताजी गायें हैं और 7 दुबली गायें हैं, और 7 जो मोटी ताजी गायें हैं ये समंदर से निकल रही हैं और उनके पीछे पतली और दुबली गायें निकल रही हैं, और वो दुबली गायें उन मोटी गाय को खा रही हैं और खाने के बाद उनकी अपनी सेहत पर कोई असर नहीं पड़ रहा, वो उसी तरह कमजोर की कमजोर है लेकिन इन 7 मोटी गायें को खा गई। और दूसरा ये भी देखा कि 7 बालियां हैं जो बिल्कुल सरसब्ज हैं, गंदम की बालियां सरसब्ज हैं, और उसके ऊपर 7 बालियां खुश्क लिपटी हुई हैं, वो उनको भी बेरौनक कर रही हैं और उनको भी खुश कर रही हैं। अब जब ये ख्वाब देखा तो अपने तमाम दरबारियों को जमा किया, बड़े बड़े नजूमियों को जमा किया, और जमा करके कुरान कहता है कि उन्होंने उनको कहा या युअल मलाउ वफ्तूनी फी रुयाया इन कुंतुम लिर्रुया ताबरून, ए मेरे सरदारों, ए मेरे दरबारियों, ए मेरे अपने मसाहिबों, मैंने ख्वाब देखा है, तुम मुझे ख्वाब की ताबीर दो अगर तुम ताबीर देने वाले हो। और बादशाह ने उनको ख्वाब बयान किया कि इस तरह मैंने ख्वाब देखा है। अब क्योंकि ये ताबीर हर आदमी समझ नहीं सकता, बात ताबीरें ऐसी होती हैं इतनी मुश्किल होती हैं वो समझ नहीं आती, जोड़ नहीं बैठ रहा होता, तो ये ताबीर ऐसी मुश्किल थी कि जोड़ बैठ नहीं रहा था। अब उन्होंने अपनी जान छुड़ाने के लिए कह दिया कालू अगवास अहलाम वमा नहनु बिताबीर अहलाम बिआलिमीन, ये तो परागंदा ख्यालात हैं और परागंदा ख्यालों को हम नहीं जानते। अगवास अहलाम, अगवास अहलाम का मतलब ये परागंदा ख्यालात, यानी जितना एक आदमी देखे अपना खरीदता है घास खरीदता है, उसका वो एक बंदी होती है उसमें कई किस्म का घास होता है, खुश्क भी होता है ताज़ा भी होता है, तो इसको अगवास कहते हैं, इसी का नाम है कि मुख्तलिफ चीज़ों को कोई खुश्क हो कोई ताज़ा हो उनको एक जगह जमा करके बांध दिया जाए तो उसको कहते हैं ज़िख्स। तो मतलब ये हुआ कि अगवास आलाम परागंदा ख्याल, जिस तरह इधर उधर की चीज़ें एक जगह मिल गई इस तरह ये ख्याल भी बिल्कुल, ख्वाब भी बिल्कुल ख्याल हैं, इनकी कोई ताबीर नहीं। अब ये तो इन्होंने क्या कि अपनी जान छुड़ा ली, लेकिन बादशाह तो मुतमइन नहीं था, इसलिए अब बादशाह परेशान कि मैंने ख्वाब देखा है और अजीब है, मैं उस पर परेशान हूं और तो आप दराद कर रहे हैं अगवास वहलाम है ये। तो इतने में कहते हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जब जेल खाने में दाखिल हुए थे तो 2 आदमी जेल खाने में दाखिल हुए थे, उन 2 आदमियों ने जो जेल खाने में यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ दाखिल हुए उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम का तकवा देखा, तहारत देखी, नेकी देखी, तो उन्होंने उनको ख्वाब नजर आया दोनों को, तो वो कहने लगे यूसुफ अलैहिस्सलाम से कि या यूसुफ हमने ख्वाब ये देखा है, एक कहता है कि मैंने देखा कि मैं अंगूर का शीरा निचोड़ रहा हूँ, शराब बना रहा हूँ और बादशाह को पिला रहा हूँ, ये भी कुरान ने जिक्र किया, और दूसरा कहता है कि मैंने देखा कि मेरे सर पर रोटियों का टोकरा है ताकुलु तैरु मिन्हु, उससे परिंदे खा रहे हैं, नबी इना बिताबील ही इन्ना नरा का मिनल मुहसिनीन, हमें इसकी ताबीर बतला दे, हम आपको नेकोकार देखते हैं कि आप नेक आदमी हैं, जो कहेंगे सच कहेंगे। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जवाब में कहा कि भी देखो अभी खाने का वक्त होने वाला है, बाद ने तो 2 ताबीने 2 मतलब उलमा ने बयान की हैं, बाद ने तो ये कहा है कि इसका मतलब ये था ला यातीकुमा ताअमुन तुरज़क़ानिही इल्ला नब्बअतुकुमा, कि जब ये खाना आना होता है मैं आने से पहले तुम्हें बतला देता हूँ कि आज ये पक के आएगा, आज ये पक के आएगा, आज ये पक के आएगा।
और कभी झूठ नहीं होता, जो मैं कहता हूं उसी तरह होता है। तो एक मतलब उलमा ने जितना वो सच है ये ताबीर भी सच्ची होगी जो मैं दूंगा, एक मतलब उलमा ने ये बयान किया है। और दूसरा मतलब ये बयान किया है कि फरमाया कि देखो तुम्हारा खाना आने वाला है, कोई देर नहीं है, बस इतनी देर इंतजार कर लो, मैं कोई बात कर लूं, उसके बाद खाना आने से पहले पहले तुम्हें ताबीर दे दूंगा। ये भी बात उलमा ने इसका मतलब बयान किया। तो फिर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यह कहने के बाद फिर उनको अल्लाह के तौहीद की दावत दी, अल्लाह की वहदानियत की तरफ बुलाया और खूब जेल में अल्लाह की तौहीद का हक अदा किया और बतलाया कि या साहिब सिजन और बाब मुतफर्रिकून खैर अमिल्लाहुल वाहिदुल कहार, कैद के साथियों जरा ये बताओ एक अल्लाह बेहतर है या मुख्तलिफ रब जो तुमने बना रखे हैं ये बेहतर है। बाल वो पूरी दावत दीन की दी है, बाल उस दावत का इस वक्त तज़किरा मकसूद नहीं है। तो ये जब ख्वाब बयान किया तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पहले अपनी तबलीग की और तबलीग करने के बाद फिर उनको कहा कि तुम्हारे ख्वाब की ताबीर ये है कि जो तो शराब पिला रहा है तो वो अपने ओहदे पे बहाल हो जाएगा। ये एक शराब बादशाह को शराब पिलाया करता था ये जो कैद में दाखिल हुए, और एक रोटियों का निगरान था पूरे बर्ती खाना और मतबख का निगरान था दूसरा आदमी। तो बादशाह इल्जाम ये लगा था कि इन्होंने बादशाह को जहर दिया और जहर देने की कोशिश की है और वो कोशिश पकड़ी गई और बादशाह मरा तो नहीं जहर की वजह से, लेकिन इन्होंने बादशाह को जहर दिया। तो इन दोनों को जेल में बादशाह ने भेज दिया कि तहकीक की जाएगी और तहकीक करने के बाद फैसला किया जाएगा कि हकीकत क्या है। तो अब जेल में आके उन्होंने ख्वाब देख लिया, अब ख्वाब देख लिया तो यूसुफ अलैहिस्सलाम से बयान किया तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो तो शराब निचोड़ रहा है तो वो तो जाकर अपने बादशाह को शराब पिलाएगा और इसी मनसब पर बहाल हो जाएगा, और जिसके देखा कि सर पर रोटियों का टुकड़ा है परिंदे खा रहे हैं उसको सूली लटकाया जाएगा और परिंदे उसके सर से नोच नोच के गोश्त खाएंगे। अल्लाह का करना इसी तरह फिर बाद में ताबीर निकली और उसी तरह बादशाह ने उसको छोड़ दिया और इसको सूली दे दी। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब ये इसको छोड़ा, पता था यूसुफ को इस बादशाह के बाद जाके दोबारा बादशाह को शराब पिलाएगा, तो उसको ये कहा था कि देखना जाकर अपने मालिक से बादशाह से मेरा तज़किरा करना कि एक बेगुनाह कैदी जेल में पड़ा है, उस जेल को उसे उसको निकलवाओ, ये तज़किरा करना। अल्लाह जल्ला शानु कुरान पाक में फरमाते हैं कि वो बिल्कुल भूल गया, उसको याद ही नहीं रहा वहां जाके कि बादशाह के सामने तज़किरा करना है। गोया 7 या 9 या 12 साल यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में रहे, 12 साल जेल में रहने के बाद ये बादशाह को ये ख्वाब आया है। अब ये ख्वाब आया तो अब अल्लाह जल्ला शानहू कहते हैं कि जब उन्होंने जवाब दे दिया कि जी हमें तो ताबीर मालूम नहीं, परागंदा ख्याल है, तो उस पर बद्दकर बाद उम्मतिन अना उनब्बिकुम बिताबील ही फारसिलून, कहने लगा एक जमाने के बाद उसको यूसुफ याद आए, 12 साल बाद यूसुफ याद आया, अब वो ख्वाब जब सुना और ताबील दी नहीं जा रही थी, अब उसको यूसुफ अलैहिस्सलाम याद आए 12 साल बाद, क्यों हो वो जेल में जो आदमी था उसने ताबीर दी थी वो ताबीर सच्ची थी, इसलिए मैं उन्हीं से ताबीर पूछ के आकर इसको बतलाता हूँ। तो बादशाह कहने लगा कि मैं आपको ताबीर बतलाता हूं, अना उनब्बिकुम बिताबील ही फारसिलून, मुझे जरा जेल खाने भेज दो, जेल खाने जाने की इजाजत दे दो, मैं आपको ताबीर बतला देता हूं। बादशाह तो फौरन परेशान था, कहने लगा हाँ जाओ। तो जो ये जेल खाने में ये पहुंचा है, जाकर यूसुफ अलैहिस्सलाम को खिताब करके कहता है यूसुफ अय्युहस्सिद्दीक, ए सच्चे सिद्दीक यूसुफ, ए सच्चे यूसुफ, सरापा तू सच्चा है, तूने जो ताबीर दी थी वो बिल्कुल हक और सच थी, अब एक और ख्वाब नजर आ गया है, बादशाह को इसकी ताबीर दे दीजिए। बाल हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ताबीर भी बतलाई और तरीका भी बतलाया, फरमाया कि 7 साल तुम्हारा बहुत अच्छा होगा पैदावार, तुम खूब मेहनत करोगे, खूब पैदावार होगी, बड़ा गंदम गल्ला होगा, लेकिन याद रखना 7 साल के बाद तुम्हारे आएंगे ऐसे खुशकी आएगी पानी नाम का नहीं होगा, बारिशें बरसेंगी नहीं और तुम्हारे खेत वैरान हो जाएंगे, तुम्हें कोई गल्ला भी हासिल नहीं होगा। अब ये जो 7 साल कहत के हैं, ये 7 साल कहत के इसका इंतजाम तुम्हें पहले ही करना है,
और वो जो गंदम तुम्हें 7 साल में, पहले 7 साल में मिलेगी, उसको बालियों में बंद रखना, निकालना नहीं, जितना खानी हो उतनी निकाल लेना, बाकी बालियों के अंदर रखना, और बालियों के अंदर रखकर जब वो उस कहत आए तो उन बालियों से निकालते रहना, लोगों में तकसीम करते रहना। और ये भी बताया कि एक इन 14 साल के बाद फिर अल्लाह एक साल ऐसा लेके आएंगे, खूब बारिशें होंगी, खूब अल्लाह तुम्हें देंगे। तो ये ताबीद देकर उसको रुख्सत किया। अब जब बादशाह को जाके ताबीद बतलाई तो बादशाह कहने लगा उसको लेके आओ। इतना साहिब इल्म आदमी, इतना माहिर आदमी, वो जेल में पड़ा हुआ है, उसको लेके आओ। वाली यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इनकार कर दिया कि मैं जेल से बाहर नहीं आता, पहले मुझ पर जो इल्ज़ाम लगा है वो इल्ज़ाम को बतलाया जाए कि उसकी हकीकत क्या थी। इन औरतों ने मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगाया था कि माज़ल्ला मैंने बुराई का इरादा किया है, पहले उस इल्ज़ाम को साफ किया जाए, फिर मैं जेल से बाहर आऊँगा। बार वो लंबा किस्सा, मैं उस किस्से की तरफ जाना नहीं चाहता। तो मालूम हुआ कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो ताबीर दी, अल्हम्दुलिल्लाह, वो ताबीर उसी तरह बिल्कुल बेआईनी सच्ची निकली, उसमें जरा भी तरद्दुद नहीं है। और फिर अल्लाह का निजाम देखिए, अल्लाह जल्ला शानु जब कुछ करना चाहते हैं ना, हालांकि याकूब अलैहिस्सलाम कनान के रहने वाले, ये यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र पहुंच गए, बाप से जुदा किया बेटों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को, है। और यूसुफ अलैहिस्सलाम ने असल में पहले ख्वाब देखा था, छोटे बच्चे थे 5-7 साल के, तो एक दिन अपने वालिद को कहने लगे, अब्बा जान मैंने एक ख्वाब देखा है और अजीब ख्वाब है। क्या देखा? इन्नी रअईतु अहद अशरा कौकबा वश्शम्स वल क़मर रअईतुहुम ली साजिदीन, मैंने देखा कि चांद सूरज और सितारे मुझे सजदा कर रहे हैं, ये सारे मुझे सजदा कर रहे हैं। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे, फौरन समझ गए कि ये ख्वाब की हकीकत क्या है। तो याकूब अलैहिस्सलाम ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहा, ला तक्सुस रुया का अला इख्वतिक, ये ख्वाब अपने भाइयों को बयान न करना, अपने भाइयों को ये ख्वाब न बतलाना, क्योंकि वो तुम्हारे खिलाफ बहुत बड़ा मकर करेंगे, क्योंकि शैतान इंसान का दुश्मन है। उनको वो भी भाई भी, क्योंकि नबुवत के घर के ताल्लुक है, वो खानदान नबुवत के लोग हैं और 11 ये भाई थे, तो ये 11 भाई खानदान नबुवत से ताल्लुक है, तो ख्वाबों की ताबीर ये भी समझते हैं। इनको ये पता चल जाएगा कि यूसुफ को इतना बड़ा मकाम मिलने वाला है कि हम सब इसके सामने झुक जाएंगे, तो ये ताबीर इनके समझ में आ जाएगी, इसलिए आपको नुकसान पहुंचाएंगे, आप ये ताबीर उनको उनके सामने ख्वाब दिखकर ही ना करना। उलमा फरमाते हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाब देखा है और बचपन में देखा है। अल्लाह जल्ला शानू फिर क्या असबाब पैदा किए, पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम है वहाँ कुएं में गिरे, फिर वहाँ से जाके बाजार मिस्र में बिका, बिके, बिकने के बाद जेल में गए, जेल के बाद अल्लाह ने निकालना जब चाहा तो इस तरह बादशाह को ख्वाब आया, वहाँ से निकले, फिर वो कहत अल्लाह ने, यानी अल्लाह कैसा निज़ाम करते हैं कि कहत मुसल्लत कर दिया, और वो कहत इतना था कि किनान तक उसका असर पहुंचा था, याकूब अलैहिस्सलाम जहां रहते थे उसका असर वहां तक पहुंचा था। अब याकूब अलैहिस्सलाम के घर में खाने को कुछ नहीं, पता चला जी मिस्र का एक बादशाह है, वो लोगों को गल्ला देता है और बहुत ज्यादा गल्ला देता है, बड़ा अच्छा आदमी है। अब याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि बेटा जाओ, जाकर तुम भी गल्ला लेके आओ, घर में खाने को कुछ नहीं और जाके गल्ला लाओ ताकि घर का गुजारा हो। तो अब ये किनान से 10 भाई, एक को तो रोक लिया बिन्यामीन को, हजरत बिन्यामीन और यूसुफ अलैहिस्सलाम दोनों एक साथ कट्ठे, दोनों एक जुड़वा थे, तो इनको रोक लिया, बाकियों को भेज दिया और कहा कि जाके गल्ला लाओ। जब ये पहुंचे हैं, कुरान कहता है कि जब ये आए हैं तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको पहचान लिया, लेकिन वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को नहीं पहचान सके। तो गोया अल्लाह ने किस तरह निज़ाम करना है, उसका निज़ाम ऐसा है जो हमारी अकल में नहीं आता, यानी कैसे असबाब बनते चले जाते हैं, खुद ब खुद बनते चले जाते हैं कि जो असबाब के तहत जो सालों बाद चीज वजूद में आनी होती है वो चीज आती चलती चलती चली जाती है, असबाब बनते चले जाते हैं। इसलिए हम तो आम तौर पर यही समझते हैं कि ठीक है जी, बस ये ऐसा होना था, हो गया, लेकिन उसके असबाब क्या हैं, पीछे से अल्लाह चाहते क्या थे, उसके असबाब अल्लाह खुद बनाते हैं और अल्लाह वो असबाब बनाकर फिर दुनिया को दिखाते हैं कि लोगों, असबाब बनाने वाले हम हैं
और हम जो बेहतर समझते हैं इंसान के लिए वही करते हैं। इसलिए आप वैसे ये बात क्योंकि मौजू से तो ताल्लुक नहीं रखती, लेकिन एक बात समझने के लिए मैं अर्ज कर दूं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलात वस्सलाम खिजर अलैहिस्सलाम के पास गए, और खिजर अलैहिस्सलात वस्सलाम के पास गए तो कहा अल्लाह ने, वो लंबा वाकया वो सुनाना मकसूद नहीं है, अल्लाह ने कहा कि तुमने दावा किया कि मैं बड़ा आलिम हूं, जाओ खिजर के पास जाके सीख के आओ, अल्लाह ने उसको बड़ा इल्म दिया है। अब खिजर अलैहिस्सलाम के पास पहुंच गए सीखने के लिए। बाल ये बहसें बहुत लंबी बहसें इसमें, वो मैं इस पर तरफ नहीं जाता कि खिजर अलैहिस्सलाम का मकाम बुलंद था या मूसा अलैहिस्सलाम का मकाम बुलंद था। बाल उलमा के नज़दीक मूसा अलैहिस्सलाम का मकाम बुलंद था। मूसा अलैहिस्सलाम तशरीह नबी थे, खिजर अलैहिस्सलाम तकवीनियात के नबी थे, लेकिन अल्लाह ने दिखाना था कि असल इल्म का मालिक मैं हूं, इसलिए तुमने दावा किया कि मैं बड़ा आलिम हूं, जाओ जाके सीख के आओ ताकि पता चले तो अल्लाह के यहां दावे नहीं चला करते। तो अल्लाह जल्ला शान ने वहां भेज दिया। अब अल्लाह के असबाब जो बनते हैं ना, वो मैं उसको बताना चाहता हूं कि यहां आए हैं, बहुत सारे वाकयात हुए, लेकिन एक वाकया जो मशहूर और मारूफ है कि आकर बच्चा खेल रहा था, पकड़ के कत्ल कर दिया खिजर अलैहिस्सलाम ने। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, वो इतना बड़ा गुनाह, एक कत्ल का गुनाह बहुत बड़ा गुनाह है, आपने एक गुनाह बच्चा, और वो बच्चा भी, बच्चे को कत्ल करना तो वो मासूम है, उसका तो गलती नहीं, उसको कत्ल कर देना। उन्होंने कहा भी अब हमारे साथ नहीं रहते। बाद में जो खिजर अलैहिस्सलाम ने बतलाया तो वो क्या बतलाया, कहा कि अल्लाह ने इस बच्चे को मारा है, इसकी जगह अल्लाह एक बेटी अता फरमाएंगे और वो बेटी नेक होगी, उससे नेक लोग अंबिया पैदा होंगे, और अगर ये बच्चा बड़ा होता तो ये काफिर होता, और काफिर होने की वजह से अपने मां बाप को भी काफिर बना देता, अल्लाह ने इनके ईमान को बचाना था, इसको कत्ल करवाया। यानी ईमान वालदेन का बचाने के लिए बेटे को कत्ल करवाया है। ये असबाब हमारी अकल में तो नहीं आते, हम तो नहीं समझ रहे कि क्या ये सब निजाम चल क्या रहा है, लेकिन उसके पीछे ऐसे हकायक होते हैं, ऐसी बातें होती हैं कि हम उसका अंदाजा नहीं कर सकते, हम साहरी हालात को देखकर हम फैसला कर लेते हैं कि यह गलत हुआ, लेकिन अल्लाह के निजाम में उसके पीछे क्या चीज थी ये अल्लाह ही जानते हैं। तो बहाल मकसद मेरा कहने का यही था कि अल्लाह का निजाम बहुत बड़ा निजाम है, उसके लिए जब उन्हें एक काम करना होता है तो असबाब सालों पहले शुरू हो जाते हैं, और सालों पहले असबाब शुरू होते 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 जब वो वक्त आता है तो वो काम खुद बखुद हो जाता है। मिसाल के तौर पर एक मिसाल दूं, आपने एक बच्चे की अपने की शादी की किसी बच्ची से, लेकिन अल्लाह का करना ये हुआ कि उस बच्ची की वालदा का इंतकाल हो गया, विलादत हुई, बच्ची की वालदा का इंतकाल हो गया, मासूम बच्ची पैदा होते ही माँ का इंतकाल हो गया। अब अल्लाह जल्ला शानू के हाँ अजीब बात यह है कि ये जो सारा सिलसिला असबाब का है ना, अगर माँ जिंदा रहती वो कभी भी उस जगह शादी ना होने देती जहां अल्लाह ने शादी करवानी थी। अल्लाह जल्ला शानू को तय था कि यहां इसकी शादी करवानी है, इसलिए अल्लाह जल्ला शानू वो असबाब पहले से पैदा करते हैं ताकि जो अंजाम है जो अल्लाह के यहां लिखा हुआ है उसके खिलाफ ना हो। बाल ये बात बाल इल्मी बहुत इल्मी बात है, इस पर मैं अर्ज कर रहा था। तो बाल बात जो मैं ये कर रहा था कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि एक ख्वाब तो हो गया हकीकत, और जो पहला ख्वाब हकीकत है ना, उसके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि लोगों ये ख्वाब जो है ये नबुवत का 46वां जुज है। ख्वाब को अल्लाह के नबी ने नबुवत का 46वां जुज करार दिया है। उलमा फरमाते हैं नबुवत का 46वां जुज कहने का मतलब ये है कि जो सच्चे ख्वाब होते हैं वो जितना नबुवत सच्ची होती है ख्वाब भी उसी तरह सच्चे होते हैं। और उलमा ने उसकी एक वजह यह भी बयान की है कि अल्लाह के नबी ने जो फरमाया कि नबुवत का 46वां जुज है ख्वाब, उसकी वजह उलमा ये फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी को नबुवत मिली है 40 साल की उम्र, और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 साल मक्का में दीन की खिदमत की और 10 साल मदीना में की है। लेकिन ये 10 और 13 साल नबुवत के साल हैं, और इससे पहले अल्लाह के नबी को 6 महीने पहले सच्चे ख्वाब आना शुरू हो गए। जो अल्लाह के नबी देखते ना ख्वाब में, बिल्कुल उसी तरह हकीकत बनती थी।
तो वो 6 महीने का अरसा उसके मुकाबले में 46वां हिस्सा बनता है। तो इसलिए अल्लाह के नबी ने बतलाया कि 46वां हिस्सा नबुवत का ख्वाब है, क्योंकि मुझे 6 महीने ख्वाब आते रहे और 6 महीने के ख्वाब सारे के सारे सच्चे होते थे, कोई झूठा ख्वाब नहीं होता था। तो मालूम है वो भी नबुवत का ही ताल्लुक था। इसलिए अल्लाह के नबी ने ख्वाब को 46वां हिस्सा करार दिया नबुवत का। इसलिए उसको बिल्कुल इनकार करना, ख्वाबों को सिर्फ वहमा करार देना, तो ये तो अल्लाह के नबी की बात को झुठलाना हुआ। अल्लाह के नबी तो यूं फरमाया 46वां जुज है और 46वां हिस्सा है ख्वाब नबुवत का, और हम कहें सिर्फ वहम होता है, सिर्फ ये होता है वो होता है। तो मेरे दोस्तों ये बहुत बड़ा गोया जुरत है, इसलिए ऐसी बात कभी ना कहिए। और फिर माजल्ला कुरान जो पूरे वाकयात ख्वाबों के नकल कर रहा है और पूरे वाकयात सुना रहा है ख्वाबों के, तो उन ख्वाबों के वाकयात के पीछे जो हकीकत है वो बिल्कुल सही है, तो फिर मैं पूरा कुरान गलत निकलेगा सिर्फ वहां में होता है तो। इसलिए बात कभी ना कहिए, बल्कि ये रखिए कि ये सब अल्लाह का निजाम है। अल्लाह जल्ला शानु बाद दफा लोगों को दिखाते हैं और उनकी हकीकत बतलाना चाहते हैं, तो दुनिया में अल्लाह ऐसा कर दिया करते हैं। और एक तीसरी किस्म अल्लाह के नबी ने ख्वाब की ये बयान फरमाई है कि एक तीसरी किस्म ख्वाब की ये होती है कि बाद दफा शैतान आ जाता है इंसान के पास, और शैतान आकर उसको ऐसे ख्वाब दिखलाता है जो कि बिल्कुल शैतानी ख्वाब होते हैं और उनकी हकीकत कुछ नहीं होती। उसको अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि वो शैतानी ख्वाब की कोई ताबीर नहीं। इसलिए शैतानी ख्वाब जो हैं उसके बारे में उलमा ने आम तौर पर यह बयान किया है कि जिसमें ऐसी नामुमकिनात और ऐसी महाल चीजें बयान की जा रही हो ख्वाब में, तो ये समझ लें कि ये शैतानी ख्वाब है। जिस ख्वाब में इंसान को एहतलाम हो जाए ये समझ लीजिए ये शैतानी ख्वाब है। जिसमें भी एहतलाम हो गया उसकी कोई ताबीर नहीं होती, क्योंकि शैतान मुसल्लत होता है तो आदमी को एहतलाम होता है। जब तक शैतान मुसल्लत नहीं होता आदमी को अपना एहतलाम नहीं होता। तो ये एहतलाम होना ये ख्वाब पर शैतान के मुसल्लत होने की दलील होती है। इसलिए जब भी कोई आदमी कैसा अजीब ख्वाब देखे और फिर बाद में कहे मुझे एहतलाम हो गया था, तो उलमा कहते कोई ताबीर नहीं थी, क्योंकि इसमें जो आपको एहतलाम हो गया ये शैतान के मुसल्लत होने की दलील है। तो हर वो ख्वाब जिसमें एहतलाम हो जाए उसकी कोई ताबीर नहीं होती, उसको शैतानी ख्वाब कहते हैं। इसी तरह वो ख्वाब जो कि बिल्कुल अजीब महालात और नामुमकिन चीजों में से हो उसकी भी कोई ताबीर नहीं होती, वो भी शैतानी ख्याल होता है। खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक आदमी ने कहा, या रसूलल्लाह मैंने एक अजीब ख्वाब देखा है। अभी क्या ख्वाब देखा? कहा मैंने ख्वाब ये देखा है कि मेरी गर्दन कट गई है और कट कर फुटबॉल की तरह दौड़ रही है और मैं उसके पीछे पीछे दौड़ रहा हूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा बस कर, ये शैतानी ख्वाब है। अल्लाह के नबी ने फौरन रोक दिया उसको, क्या खामोश हो जाए, ये शैतानी ख्वाब है। वजह इसकी कि ये ऐसा मुमकिन ही नहीं कि इंसान की गर्दन कट जाए और पीछे पीछे वो भाग रहा हो और गर्दन आगे आगे भाग रही हो, है ये ऐसा मुमकिन नहीं है। तो अल्लाह के नबी ने फौरन कह दिया कि ये शैतानी ख्वाब है, इसका तज़किरा ना कर। इसीलिए ताबीर देने वाला अक्सर अंदाजा कर लेता है कि इस ख्वाब की हकीकत क्या है, लेकिन बार दफा ऐसा होता है कि ख्वाब ऐसा अजीब होता है कि आप अपनी जुबान पर नहीं ला सकते। अब जुबान पर नहीं ला सकते तो फिर अब लोग पूछते भी हैं तो कहते जी ख्वाब ऐसा देखा है, बड़े परेशान हूं, बहुत ज्यादा परेशानी है, बस मैं वो ख्वाब आप जुबान पर ला ही नहीं सकता, ये है वो। भाई बताओ तो सही क्या है? कोई वो जुबान पर ला ही नहीं सकता। और जब बहुत ज्यादा जोर दे के पूछा तो कहता है कि मैं अपनी माँ से जिना कर रहा हूं। अब देखने में तो लाजमी होता है कि बहुत बुरा ख्वाब लगता है, लेकिन उलमाए ताबीर सब ये कहते हैं कि इसका मतलब यह है कि माँ को फायदा पहुंचाएगा। इस ख्वाब की ताबीर यह है कि ये अपनी माँ को फायदा पहुंचाएगा, इसकी माँ का उसको इससे फायदा पहुंचेगा। अब हम तो देखने में बार दफा ख्वाब को ऐसे समझते हैं कि ये तो बहुत बड़ा मैं गुनाहगार हो गया, बहुत बड़ा मैंने गुनाह कर लिया, ऐसा ख्वाब देख लिया है, अल्लाह मुझे माफ़ फरमाए। कई लोग ऐसे आते हैं,
कि जी मैंने अपनी बहन से जना किया, ख्वाब में ये किया वो किया, भाई एहतलाम हुआ था नहीं, एहतलाम नहीं हुआ था, एहतलाम नहीं हुआ था तो फिर कोई फायदा पहुंचाओगे, एहतलाम हो गया था तो फिर कोई मतलब है कि ख्वाब शैतानी है, कोई ताबीर नहीं। इसलिए ख्वाब जो है ना उसमें बहुत सारे ऐसी चीजें होती हैं जो असल जानता वही है। और फिर एक बात ये भी याद रखिए कि आदमी जो होता है ना ख्वाब देखने वाला, उसके वजह से भी ख्वाब पर असर पड़ जाता है। मिसाल के तौर पर सच्चा आदमी है, दीनदार आदमी है, बहुत अच्छा आदमी है, अब उसने ख्वाब देख लिया, एक दुनियादार है, बेदीन है, दीन से उसको बिल्कुल मस नहीं, दीन का मजाक उड़ाता है, उसने ख्वाब देख लिया। अब ख्वाब दोनों ने एक जैसा देखा है लेकिन ताबीर दोनों की अलग अलग होगी, एक ताबीर नहीं हो सकती। इसलिए आम तौर पर लोग कहते हैं वो जी मैंने ख्वाब में देखा कि मैं मर गया, कोई कहता जी मुझे कफन में लपेट दिया, फिर मैंने देखा कि मुझे कब्र में दफना दिया। अब वो परेशान होता है कि जी ये तो मैं तो बस मौत आ गई मेरी, शायद मरने वाला हूं, क्योंकि कफन में भी लपेट दिया, कब्र में भी डाल दिया। अब वो बड़ा परेशान होता है, कहता जी बड़ा परेशान हूं, ये ख्वाब देखा कि मैं मर गया हूं। अब उसको ताबीर देने से पहले ये बात पूछी जाती है कि तुम्हारे अमल कैसे हैं, नमाजी हो, दीनदार हो, नमाज पढ़ते हो या नहीं पढ़ते हो। अगर वो ये कहे कि मैं नमाज पढ़ता हूँ, दीनदार हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का जिक्र अज़कार करता हूँ, कोई दीन के खिलाफ बात नहीं करता, तो फिर उसको ताबीर ये दी जाती है कि तुझे अल्लाह का कुर्ब मिलेगा, कि मौत से अल्लाह का कुर्ब मिलता है, मौत अल्लाह के कुर्ब की अलामत है, तो इसलिए अल्लाह तुझे अपना कुर्ब नसीब फरमा देंगे। लेकिन अगर वो कहे कि जी वो आदमी या दूसरा कोई किसी के लिए देखे कि जी वो बड़ा बेदीन आदमी है, उसने ख्वाब देखा मर गया, तो उलमा फरमाते हैं कि मरना रूहानी मौत की तरफ इशारा है। और फरमाते हैं कि अगर ये आदमी दफन भी कर दिया गया तो फिर इसके लिए हिदायत बहुत ही नामुमकिन है, अब ये हिदायत की तरफ नहीं आ सकता, कोई मट्टी डालने के बाद कौन उठेगा। तो इसलिए सिर्फ मर गया है, सिर्फ कफन दे दिया है, तो उस सूरत में तो इम्कान है शायद जिंदा हो जाए, लेकिन जब मट्टी डाल दी अब जिंदा होने का इम्कान नहीं है। इसलिए उलमाए ताबीर ये फरमाते हैं कि अगर किसी को कब्र में दफन कर दिया जाए, अब वो बेदीन हो, खतरा है कि इसका खात्मा ईमान पर ना हो। तो इसलिए आदमी के तब्दील होने से ख्वाब तब्दील हो जाया करते हैं। इसलिए आमतौर पर बाद लोगों की आदत होती है वो जी ताबीर रोया लेके बैठ गए और ताबीर रोया लेके बैठकर पर अब उसमें ताबीरें देख रहे हैं और ताबीरें देख रहे हैं और फिर अब वो उसमें ताबीर ऐसी होती है कि मौत आ जाए, इस ख्वाब की ताबीर ये कि मौत आने वाली है ख्वाब देखने वाली है। अब परेशान होते हैं, अब परेशान होकर कहते हैं जो मैंने ख्वाब देखा था, मैंने ताबीर रोया में ताबीर देखी है, वो तो मौत का लिखा हुआ है, क्या ताबीर होगी इसकी। अब वो दिन रात परेशान है क्योंकि उसने ताबीर जो देखी है तो मौत की देखी है, अब मौत कौन किसको अच्छी लगती है, अब वो बहुत परेशान हो रहा होता है। तो इसलिए कभी भी ख्वाबों की ताबीर ताबीर रोया में ना देखिए। अगर ताबीर रोया में देखनी होती तो अल्लाह के नबी ये ना कहते किसी हबीब या आलिम से बयान करो, किसी अकलमंद से बयान करो अपना ख्वाब है, ये नहीं कहते। ये दलाने का मकसद ही ये है कि वो तुम्हें सही ताबीर देगा। अब मौत के बारे में तमाम ताबीरों में लिखा है कि अगर मौत आए तो दीन से महरूमी की अलामत है, लेकिन अब ये हर आदमी के लिए नहीं है। अब कोई आदमी देखकर वो हाँ देख ले ताबीर रोया में ख्वाब और देखकर कह दे कि जी हो मौत आ रही है, ये मैं मर गया हूं, तो अब दीन से दूर हो गया। अब वो कहने में तो वो कह रहा है लेकिन उसकी हकीकत क्या है, ये आदमी कैसा है, ये वहां नहीं लिखा हुआ। ये तो आदमी जो तजर्बा होता है तो उसको पता चलता है कि नेक आदमी के लिए ताबीर अलग होगी। हमारे बुजुर्गों में से गालिबन हजरत शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह, बड़े अल्लाह वाले, दीन की बड़ी किताबें लिखी हैं, बहुत सारी जिंदगी हदीस का पढ़ना पढ़ाना रहा है, बड़े सब कुछ, और इस वक्त के तकरीबन जितने बड़े बड़े मशायख हैं सब के पीर हैं। हजरत के बारे में किसी ने ख्वाब देखा कि हजरत की आंखें भी नहीं है, नाबीना है,
और इसी तरह कपड़े भी अजीब से पहन रखे हैं फकीरों जैसे, आंखें भी अंधी हैं, बोल भी नहीं रहे, कानों से भी बिल्कुल बहरे हैं। अब वो उसने ख्वाब लिख के भेज दिया हजरत को कि मैंने ख्वाब में आपको इस तरह देखा है। अब देखने में तो ला माजल्ला ऐसा लग रहा है कि कोई अल्लाह के यहाँ मरदूद हैं, लेकिन जब उलमाए ताबीर से ताबीर पूछी तो फरमाया लगता ये है अल्लाह ने दुनिया की तरफ से आंखें बंद कर दी, कभी दुनिया की तरफ नहीं देखते, किसी की बुराई और सच्चाई के पीछे नहीं पड़ते, और उनके कान बहरे हैं कि किसी की बुराई सुनने को तैयार नहीं, और जुबान गूंगी है किसी की बुराई करने को तैयार नहीं। अब लाजमी बात है कि वो आदमी के बदलने से ख्वाब बदल गया। जब वो आदमी बदल गया, अब दुनियादार कोई आदमी ये देखे तो उसकी ताबीर और दी जाएगी, लेकिन अल्लाह वाला जब देखता है तो उसकी ताबीर बिल्कुल बदल जाती है। इसलिए अपने तौर पर कभी किताब रोया को देखकर ताबीर न तलाश किया करें, किसी अहले इल्म से पूछें, किसी दीन वाले से पूछें जो आदमी इस फन में कुछ मुनासबत रखता हो, उससे पूछें। इसलिए हर आदमी का ये काम है नहीं, इसलिए अल्लाह जल्ला शान ने खुद इसका एहसान यूसुफ अलैहिस्सलाम पर जतलाया है, वकज़ालिक यज्तबीक रब्बुक वयुअल्लिमुक मिन ताबीलिल अहादीस वयुतिम्मु निअमतहु अलैक वअला आलि याकूब। ऐ यूसुफ, हमने तुझे मुंतखब कर लिया और तुझे ख्वाबों की ताबीर सिखला दी और तुझ पर अपना नेमत पूरी कर दी जितना तुम्हारे बाप दादा पर नेमत पूरी की थी। तो बहाल अल्लाह जल्ला शानु हम सब पर रहम फरमाए। ये एक ऐसा इल्म है मेरे दोस्तों जिसका ताल्लुक जो है ये आलमे बाला से है, इसलिए आलमे बाला जो है उससे जितना ताल्लुक, और फिर एक हदीस में आता है कि जितना आदमी सच्चा होगा ना उसका ख्वाब उतना ही सच्चा होगा, और जितना कोई झूठा है उसका ख्वाब भी उतना ही झूठा होगा। इसलिए कि वो सिदक जो है ना अंदर का, वो हकीकत बनता है, जब वो हकीकत बनता है तो वो आलमे बाला जाके जो कुछ देखता है वो भी सच होता है, लेकिन झूठा आदमी जो कुछ होता है शैतान उसको बरगलाता है, वो तरह तरह की चीजें देखता है, वो सारी झूठी होती हैं। तो इसलिए सच बोलने की अगर आदत हो तो ख्वाब सच्चे होंगे, अगर झूठ बोलने की आदत होगी तो ख्वाब झूठे होंगे। इसलिए अपना अल्लाह, एक सवाल यह भी है इसमें कि अल्लाह जल्ला शानु को देख सकते हैं या नहीं देख सकते। हदीस की किताबों में आता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने अल्लाह का दीदार किया, अल्लाह की ज़ियारत की, और फरमाया जब अल्लाह की ज़ियारत की तो अल्लाह ने पूछा कि मलाए आला किस बात में झगड़ रहे हैं। मलाए आला से मुराद फरिश्ते, ऊपर फरिश्ते जो मलाए आला ऊपर के फरिश्ते हैं वो किस बात में झगड़ रहे हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे तो मालूम नहीं, मुझे तो वही इल्म है जो आप देते हैं। तो फिर फरमाते हैं कि अल्लाह ने मेरे सीने पर हाथ रखा और मुझे ठंडक महसूस हुई, फिर मैंने आलमे बाला के फरिश्तों को देखा कि वो झगड़ रहे हैं कि मस्जिद की तरफ जो आता है उसके सवाब लिखने के बारे में, पहली सब में जो आदमी आ जाने की कोशिश करता है उसके सवाब लिखने में कोई झगड़ रहे हैं कि मैं सवाब लिखूं या ये सवाब लिखे, तो बाल इन चीज़ों में झगड़ रहे हैं, फिर अल्लाह ने मुझे दिखा दिया। इससे मालूम हुआ कि अल्लाह को का दीदार हो सकता है। बहुत से इमाम मोहम्मद अहमद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैंने अल्लाह को बहुत दफ़ा दीदार किया है, ज़ियारत की है, ख्वाब में देखा है, और अल्लाह जल्ला शानु से मैंने पूछा है कि अल्लाह कुरान पाक पढ़ना जो है समझ के पढ़ने में ज़रा सवाब है, बेसमझे पढ़ने में ज़रा सवाब है। फरमाया कि जिस तरह पढ़े सवाब ही सवाब है, कोई समझ के पढ़े या बेसमझे पढ़े हर तरह सवाब है। तो इसलिए बाल अल्लाह को देखना, इसी तरह उलमा फरमाते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखना ये ऐसी चीज़ है कि अल्लाह के नबी ने बतलाया है कि लोगों शैतान मेरी शक्ल इख्तियार नहीं कर सकता, बाकी दूसरों की शक्ल इख्तियार कर सकता है, इसलिए ख्वाब में जिसने मुझे देखा उसने मुझे ही देखा। अब अल्लाह के नबी फरमा रहे जिसने ख्वाब में मुझे देखा मुझे ही देखा,
अब इश्काल ये होता है कि एक आदमी मुझे आता है, वो पूछता है आगे कि जी मैंने अल्लाह के नबी को ख्वाब में देखा, हुजूर ने पैंट पहनी हुई थी, कोट पहना हुआ था, दाढ़ी मुड़ी हुई थी है, और इस तरह आदमी हैरान होता है कि अल्लाह के नबी को कहता है मैंने देखा, अल्लाह के नबी की शक्ल सूरत तो ऐसे कभी नहीं हो सकती। और अल्लाह के नबी ये फरमा रहे हैं कि जिसने देखा ख्वाब में मुझे, मुझे ही देखा, और ये तो जो कुछ बयान कर रहा है तो अल्लाह के नबी से कोई मुनासिबत ही नहीं। तो उलमा ने उसका जवाब ये दिया है कि असल बात ये है कि अल्लाह के नबी बमंजिले आईने के हैं, आईने में इंसान को वही नजर आता है जो अपने अंदर होता है। यानी अगर आप यहां कुछ चीज लगी हुई है तो आईना दिखाएगा कि आपके यहां गंदगी लगी हुई है, कहीं कपड़े में कुछ लगा हुआ है तो आईना के सामने खड़े होंगे आपको नजर नहीं आ रहा था, आईना ने बता दिया कि ये लगा हुआ है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के लिए आईना है, गोया हुजूर को अल्लाह ने उस्वा बनाकर भेजा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के लिए नमूना है, और उसको देखना है तो अल्लाह के नबी को देख लो, तो अल्लाह के नबी हमारे लिए आईना है। अब इंसान जब उसमें देख रहा है, जो खराबी उसमें देख रहा है वो खराबी इसमें है, क्योंकि आईने में तो कोई खराबी नहीं होती, आईना तो बिल्कुल उसी तरह के उसी तरह रहेगा, उसमें क्या खराबी होगी। आप वो जो खराबी आपकी दिखाएगा खुद उसके अंदर कोई खराबी नहीं होगी। तो मालूम हुआ कि ऐसा आदमी जो अल्लाह के रसूल को इस तरह देखता है उसके अपने अंदर खराबी मौजूद है, वो चाहे कि अपनी खराबी दूर करे। इसलिए उलमाए ताबीर ने बात लिखती है कि अल्लाह के रसूल को कभी भी कोई देखे और उसमें कोई कमी नजर आए वो अपनी कमी है। इसलिए बहुत से लोग आते हैं कहते हैं जी वो मैंने ख्वाब देखा अल्लाह के रसूल को, चेहरा नजर नहीं आया, बड़ी कोशिश की चेहरा नजर आ जाए, पीठ नजर आ रही थी लेकिन चेहरा धुंधला था। भाई कोई ना कोई सुन्नत में कमी है, सुन्नत में कोई ना कोई कमी है, जो अल्लाह के नबी का चेहरा नजर नहीं आ रहा अपनी सुन्नत की उस कमी को दूर करो, क्योंकि अल्लाह के नबी का चेहरा नजर आना ये दलील है कि अल्लाह के नबी तो हैं वही, लेकिन अपनी कमी की वजह से अल्लाह के नबी का चेहरा साफ नजर नहीं आ रहा। इसलिए अपनी कमी को दूर करने की कोशिश करनी चाहिए। इस तरह के हालात में जब भी इंसान को ऐसी बातें नजर आए, अल्लाह के नबी के बारे में कोई ख्वाब देखे और उसमें कोई ऐसी हकीकत देखे, तो कोशिश करे कि अपनी फौरी इसलाह करे। और फिर ऐसे आदमी की पकड़ भी ज्यादा है। देखिए ना, एक लोग वो हैं जो हमने हुजूर को नहीं देखा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, लेकिन काफरों तो हुजूर के जमाने के कुरैश ने तो देखा था, तो इसलिए अल्लाह के यहां पकड़ भी उनकी ज्यादा होगी कि मेरा नबी तुम्हारे सामने था, उसकी जिंदगी तुम्हारे सामने थी, इसके बावजूद तुम ईमान नहीं लाए, तुम बड़े मुजरिम हो। तो इसरा गोया जिस आदमी को ख्वाब में अल्लाह के नबी नजर आ गए और फिर वो अपनी जिंदगी में तब्दीली नहीं ला रहा, अपनी जिंदगी को अच्छा नहीं कर रहा, तो वो उसके लिए जरा पकड़ का बायस है कि अल्लाह ने अपना नबी भी दिखाया है और फिर ये भी उसी तरह अपने अमल में लगा हुआ है, अल्लाह के नबी का उस वक्त अपने अंदर अपनाने की कोशिश नहीं कर रहा। इसलिए अल्लाह के नबी का उसवा अपनाइए। अगर अल्लाह आपको दिखा रहे हैं अल्लाह के नबी की ज़ियारत हो रही है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसमें ज़रूरी है कि अपने अंदर तब्दीली पैदा की जाए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को अपने अंदर लाने की कोशिश की जाए। इसी तरह उलमा फरमाते हैं अहलुल्लाह को देखा, उलमा को देखा, जिस तरह जिसको देखा है ना, अगर उसके अंदर जो वस मशहूर है अल्लाह ये वस उसको अता कर देगा। मिसाल के तौर पर किसी ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखा ख्वाब में। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मशहूर वस्फ ये है कि आप जो थे वो कभी भी किसी मेहमान के बगैर खाना नहीं खाया करते थे, ये उनका वस्फ था। कोई मेहमान ना होता तो मेहमान तलाश करके लाते कि मेरे साथ खाना खाए, तो फिर खाना खाया करते थे। यानी सखावत उनका वस्फ था। अब मशहूर है कि एक दिन एक आदमी को तलाश करके लाए, अब वो ला के अपने साथ बिठाया, जब खाना खाने लगे तो वो कहने लगा बिस्मिल्लाह तिवल उज्जा, लात उज्जा की कसम उसके नाम से शुरू करता हूँ। हज़रत इब्राहिम तो तौहीद के बानी और सरखैल हैं, गुस्सा आ गया कि अल्लाह के खलील के दस्तरखान पर गैरुल्लाह का नाम लिया जाएगा, उठ यहां से, मुशरिक मेरे दस्तरखान पर नहीं खाना खा सकता।
अब उठा तो दिया, लेकिन अल्लाह की वही आ गई कि इब्राहिम ये मेरे साथ शिरक कर रहा था, 70 साल से मेरे साथ शिरक कर रहा, मैंने तो उसका खाना कभी बंद नहीं किया, और एक दफा तेरे साथ आ बैठा तो तूने खाना ही बंद कर दिया। गए हैं वापस जाके लेके आए और फिर अपने साथ बिठा के खिलाया है, फिर अल्लाह ने उसको हिदायत की तौफीक भी अता फरमा दी। तो मालूम हुआ कि जो वस्फ होता है ना किसी का, अहलुल्लाह है, इसी तरह अंबिया है, उनका जो वस्फ होता है जब आदमी उनको ख्वाब में देखता है तो इंशाल्लाह उनके वस्फ अल्लाह इसको अता फरमाएंगे, वो वस्फ इसके अंदर मुंतकिल होंगे। इसलिए एक साहब ने ख्वाब देखा कि हजरत मौलाना जकरिया साहब रहमतुल्लाह अलैह ने उनको सलाम भेजा, किसी को कहा कि जी आपको मौलाना जकरिया अलैहिस्सलाम शेखुल हदीस जो थे फौत हो गए, उनने आपको सलाम भेजा। अब ताबीर क्या है जी इसकी, तो बड़ी सोच साज के बाद समझ में आई कि हजरत का सारी जिंदगी काम हदीस पढ़ना पढ़ाना था, लगता ये है कि अल्लाह हदीस की खिदमत लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ दिनों बाद उसको हदीस की किताब मिल गई, जिसको सलाम भेजा था ना, कुछ दिनों बाद अल्लाह ने उसको हदीस की किताब अता कर दी। तो यानी ये इस तरह जितने अल्लाह वाले हैं, जितने लोग हैं, इनके औसाफ जो खास होते हैं जब इनको ख्वाब में देखा जाता है तो वो औसाफ जो है अल्लाह जल्ला शानु ख्वाब देखने वाले को मुंतकिल फरमा देते हैं। इसलिए कोशिश यही करनी चाहिए कि इन अल्लाह वालों की चीजों को हम अपनाने की कोशिश करें। बाकी रहा ख्वाब में झूठ बोलना, अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो ख्वाब में झूठ बोलेगा कयामत के दिन अल्लाह उसको हुक्म देंगे कि ये जौ ले दो और इनको गिरा लगा। अब जौ को कौन गिरा लगा सकता है, जौ को गिरा लग ही नहीं सकती। अब इसी में लगा हुआ है जौ को गिरा लगाने में, अल्लाह इसी मुशक्कत में डाल देंगे उसको कि दुनिया में तूने झूठा ख्वाब बयान किया था। बल्कि बाद ने लिखा है कि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इन दो कैदियों को ताबीर दी कि एक फांसी पे चढ़ेगा और एक को निजात मिलेगी, बादशाह को शराब पिलाएगा, तो अब इसने इन्हें फौरन बहाना बनाया, कहने लगे कि ओ हम तो ऐसे ही मजाक किया था। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कुज़ी अल अम्र, बात तय हो चुकी, अब तो हो गया जो होना था, अब इसके खिलाफ नहीं हो सकता। अब तुम जितना भी कहो कि हमने झूठ बोला था, अल्लाह जल्ला शानू ने बात तय कर दी है, जो तुमने पूछा था इसी तरह होकर रहेगा। तो इसलिए झूठा ख्वाब बयान करना बाज़ों को आदत होती है। किसी बुजुर्ग का तकर्रुब हासिल करना होता ना, वो एक आदमी थे, उनके लड़के को दाखला नहीं मिल रहा था, एक बड़ा मदरसा है यहाँ, उनके लड़के को दाखला नहीं मिल रहा था। अब वो क्या करते हैं, एक मिठाई का डिब्बा लेके आए, लाकर हजरत की खिदमत में पेश किया, नाम लेना मुनासिब नहीं, बड़े आदमी थे अब इंतकाल कर गए, उनकी खिदमत में डिब्बा मिठाई का पेश किया और कहा हजरत अल्लाह के रसूल ने आपको सलाम कहा है और हमें इस खुशी में मैं मिठाई लेके आया हूँ, आपकी बरकत से अल्लाह के रसूल की ज़ियारत हो गई। अब वो हजरत से ताल्लुक तो कायम हो गया, हजरत ने बड़ी खुशी का इजहार किया, बहुत ज़्यादा है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह जल्ला शानू ने मैं इस काबिल हूँ कि अल्लाह के रसूल मुझे सलाम भेजे, बड़ा इजहार किया खुशी का। अब उनके बाद उन्हें कहा कि अभी मेरा बच्चा हजरत दाखिल करवाना है। हाँ हाँ बिल्कुल लेके आओ, हजरत फौरन दाखिला दे दिया, हालांकि किसी को दाखिला दे ही नहीं रहे थे, लेकिन उस ख्वाब की बरकत से क्या हो गया, दाखिला मिल गया, हालांकि ख्वाब झूठा था। तो बाद लोग ऐसे झूठे ख्वाब बयान करते हैं ताकि कोई ना कोई किसी बड़े का कुर्ब हासिल कर लें, किसी बड़े के करीब हो जाएं, तो ये तरीका गलत है, ऐसा काम ना कीजिए। ये भी झूठ बोलना है, ये ख्वाब को इस तरह बयान कर करके मुनाफे हासिल करना, ये झूठ बोलकर मुनाफे हासिल करना है, अल्लाह के यहां इसकी पकड़ होगी, याद रखिए। इसलिए कभी भी ऐसा काम ना कीजिए। बाकी अपनी कितनी बातें रह गई मुझे तो याद भी नहीं, अब क्या क्या लिखा हुआ है मैंने देखा भी नहीं है, जो मेरे जहन में आता जा रहा बयान करता जा रहा हूं, कोई रह गई तो देख लेंगे कभी इंशाल्लाह, फिर कभी बयान कर देंगे। एक आखिरी बात जो मेरे जहन में इसमें लिखी हुई है वो ये है कि क्या उजरत लेना ख्वाब की ताबीर की जायज है। बाल अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े आदमी हैं और इब्ने तैमिया के शागिर्द हैं, उन्होंने ये बात लिखी है कि अगर इस पर उजरत ली जाए तो जायज है। बाल आमतौर पर खैर कोई उजरत लेता नहीं है ख्वाबों की ताबीर बतलाने में, उजरत लेता नहीं है,
लेकिन उन्होंने ये बात लिखी है इब्ने कय्यम रहमतुल्लाह अलैह ने कि अगर कोई उजरत इस पर ली जाए ख्वाब की ताबीर बतलाने पर तो जायज़ है। बहर अल्लाह जल्ला शानु हमें अपनी रजा के लिए दीन पर चलने की तौफीक अता फरमाए कि ये दीन पर हम जितना चलेंगे ना जितना हम अमल करेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह उतना ही अल्लाह जल्ला शानु हमारे लिए दुनिया में बशारतें दिखा देंगे। लोग आपको ख्वाब बतलाएंगे जिससे इंशाल्लाह पता चलेगा अल्लाह हमसे राजी है, इससे बड़ी और बात हमारे लिए क्या होगी। और ये भी एक नबूवत का शोबा है, मैंने बताया 46वां हिस्सा नबूवत का है, इसलिए अगर हमें उसके जरिए बशारत मिलती है इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करें। बड़ाई और वजब में नहीं आना चाहिए, बड़ाई और वजब इंसान को तबाह कर देता है। फौरन कहो ए अल्लाह मैं इस लायक नहीं था, अल्हम्दुलिल्लाह व शुक्रुलिल्लाह, ए अल्लाह तमाम तारीफें आपकी हैं कि आपने मुझे ये बशारत दुनिया में दे दी, क़यामत के दिन में ये बशारत अता फरमा देना। तो इस पर अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, इंशाल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे अल्लाह मजीद देंगे। अल्लाह का वादा है कि लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम व लइन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद, अगर शुक्र करोगे तो मैं मजीद दूंगा, अगर नाशुक्री करोगे तो मेरा अज़ाब बड़ा ही सख्त होता है। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए, अल्लाह हम सब का खात्मा ईमान पर फरमाए। हाँ वो अगर डर जाए ख्वाब में इंसान, उसका तरीका ये है कि फौरन उठकर आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम पढ़े और आयतुल कुर्सी पढ़े, अगर हो सके तो दो रकत नफिल भी पढ़ ले, और आयतुल कुर्सी और आऊज़ु बिल्लाह पढ़ के बाएं तरफ थू थू कर दे, बाएं तरफ को थू धुतकार दे 3 दफ़ा, तो इंशाल्लाह अल्लाह उसके शर से महफूज रखेंगे। अक्सर उलमा यही फरमाते हैं जब ताबीर को दे देता ताबीर हो जाती है, इसलिए जो है ताबीर जो है पूछने में जरा एहतियात करनी चाहिए। खाम खा हर ख्वाब की ताबीर भी नहीं पूछनी चाहिए, बहुत परेशान कर रहा हो तो पूछना चाहिए और फिर पूछकर जो है, लेकिन अगर उसमें परेशान कुन ज़्यादा हो तो फौरन यही काम करें, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम पढ़ें, आयतुल कुर्सी पढ़ें और बाएं तरफ थू थू कर दें। हाँ वो ऐसा कर लें, वो भी ऐसा ही कर लें अगर ख्वाब ना ख्वाब हो। जिन हजरात को मौलाना से सवालात करने हैं दुआ के बाद कर लें, क्योंकि हम उमूमन सवालात यहाँ जो है तहरीरी करवाते हैं, तो एक फॉर्मेट हमारा बना हुआ है उसी के तहत हम चलते हैं। इस किस्म के जबानी कलामी जो सवालात जो हैं वो मौलाना से दुआ के बाद कर लिए जाएं। कुछ एलानात हैं, एलानात सुन लें और दुआ कर लेते हैं, फिर इसके बाद इंशाअल्लाह ताला जो हजरात मौलाना से जो है सवालात इस्तफसारात वगैरह जो कुछ भी हैं वो कर लें। पहला ऐलान तो ये है कि अगला माहाना दरस कुरान हदीस इंशाअल्लाह इतवार 9 अप्रैल को मुनक़द होगा यहीं 11:30 बजे। हजरत ये ख़त्म हो गया ना मौजू, या अभी बाकी है? ठीक। और दूसरा दरस कुरान हदीस जो ख़वातीन के लिए होता है उसकी तारीख है 16 मार्च जुमेरात का दिन, सहपहर 3:30 बजे से लेकर 4:30 बजे तक। और इस बार का हमारा मौजू होगा ख़वातीन में, ख़ानदानी निज़ाम टूट फूट का शिकार क्यों, ख़ानदानी निज़ाम टूट फूट का शिकार क्यों, इंतहाई अहम मौजू है और घर घर का मौजू है। और इस हवाले से कुरानी हिदायत हमारे लिए क्या हैं, अहादीस हमारी क्या रहनुमाई करती हैं, तो ये समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और हमारे माशरे का इस वक्त क्या तनाजुर है, हमारे माशरे में क्या कुछ हो रहा है, उसकी इसलाह की सूरतें क्या हो सकती हैं। जो मीडिया कल्चर इस वक्त जो है डेवलप होता चला जा रहा है और हमारे माशरे पर मुसल्लत होता चला जा रहा है हमारी नौजवान नस्ल में, उसकी रोशनी में जो नित नए मसाइल पैदा हुए हैं उनका जो है हल क्या है, तो इंशाल्लाह इस हवाले से पूरी गुफ्तगू की जाएगी जुमेरात 16 मार्च को। आज काफ़ी हजरात जो है और ख़वातीन भी नए आए हैं, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि जाते वक्त अपनी यहाँ काउंटर पर रजिस्ट्रेशन कर लें, अपने फ़ोन नंबर वगैरह लिख दें, ताकि अल कुरान कोर्सेज के तहत जितने भी कोर्सेज और जितने भी जो है इज्तिमात वगैरह और दुरूस और अहादीस के सिलसिले वगैरह जो होते हैं उसके आपको पैगामात और जो SMS वगैरह मिल जाया करें। इसके अलावा कुछ हजरात ने जो दुआओं के लिए कहा है उनके लिए दुआ करनी है। हमारे सिद्दीक भाई, उन्होंने अपने वालदैन के लिए कहा, अपने दादा दादी के लिए कहा, अपने लिए कहा, खुद भी बहुत बीमार रहते हैं, हमारे बहुत अच्छे वर्कर हैं, उनके लिए दुआ करनी है।
एक और जो अर्जी है, हर महीने ऐलान होता है आसान तर्जुमा कुरान के हवाले से, कि वो बाहर स्टॉल पर रखा हुआ अंग्रेजी भी और उर्दू भी, हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी दामद बरकातहू का, जिन हजरात को चाहिए हो तो कॉस्ट टू कॉस्ट लेते हुए जाए। इसके अलावा एक और अहम ऐलान ये है कि हमारे बहुत से पूरे आलम इस्लाम में इस वक्त जो मुसलमानों के ऊपर मुख्तलिफ किस्म के जो है जुल्म और ज्यादतियाँ वगैरह इसका सिलसिला जारी व सारी है अहले कुफर की तरफ से, तो उनके लिए दुआ करनी है कि अल्लाह ताला उनकी शिकस्त रेख्त को जो अल्लाह ताला उन फतह में बदल दे, और जो बेगुनाह कैदी मुसलमान कैदी जो है काफिरों की जो है दस्तरस में अल्लाह ताला उनको रिहाई नसीब फरमाए, बिलखसूस डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के लिए हमें दुआ करनी है, और जो हजरा जो तालिबिन और जो तालिबात जो इम्तिहानात दे रही हैं उनके लिए भी दुआ करनी है कि अल्लाह ताला उनको ज़बरदस्त कामयाबी नसीब फरमाए। मैं हजरत मुफ्ती साहब से गुजारिश करूँगा कि दुआ फरमाएँ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم، اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك الجلال والإكرام، استغفر الله استغفر الله استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما، ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة انك سميع الدعاء، يا ذا الجلال والاكرام بيدك الخير انك على كل شيء قدير، اے ارحم الراحمین ہمارا یہ جمع ہونا قبول فرما لیجیے، ہمارا مل بیٹھنا قبول فرما لیجیے، اے اللہ ایسی مجالس کو اے اللہ جاری و ساری فرمائیے تا قیام قیامت، ایسی مجالس اے اللہ جس میں علم دین کے سیکھنے کے ہمارے لیے ذرائع پیدا کیے جاتے ہیں، اے اللہ ایسی مجالس میں ہمیں شرکت کی توفیق عطا فرمائیں، اے اللہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس میں حصہ لینے کی اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو آ کر اپنے دین کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائیے، ہماری خطاؤں کو معاف فرمائیے، اے اللہ ہم سب تیرے گناہ گار بندے اپنے فضل و کرم سے ہمیں معاف فرما دیجیے، اے اللہ جتنے لوگوں نے کے لیے دعاؤں کے لیے کہا ہے سب کی جائز حاجتیں پوری فرمائیے، سب کی پریشانیاں دور فرمائیے، سب کی بیماریاں دور فرمائیے، جو بھی بیمار اللہ سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما دیجیے، اے اللہ عالم اسلام پر اپنا رحم فرمائیے، جہاں جہاں مسلمان مظلوم ہیں ان کو ظالموں کے ظلم سے نجات عطا فرمائیے، اپنوں کے ظلم سے بھی محفوظ فرمائیے، غیروں کے ظلم سے بھی محفوظ فرمائیے، اے ارحم الراحمین، اے اللہ دنیا کا کفر مسلمانوں کے خلاف طرح طرح کی سازشیں کر رہا ہے، طرح طرح کی سازشیں کر کر مسلمانوں کو مٹانا چاہتا ہے، اے اللہ ان سازشوں کرنے والوں کو ناکام فرما دیجیے، ان کی سازشوں کو انہی پر پلٹ دیجئے، اے اللہ ان کی سازشوں کو انہی پر پلٹ دیجئے، اے اللہ اس وقت دنیا میں ایمان کے خلاف طرح طرح کے پروپگنڈے کیے جا رہے ہیں، اللہ کے رسول کی توہین کی جا رہی ہے، اے اللہ روز اخباروں میں آ رہا ہے ایسے بدبخت لوگ ہیں دنیا میں جو تیرے نبی کی توہین کرتے ہیں، تیرے صحابہ کی توہین کرتے ہیں، ازواج مطہرات کی توہین کرتے ہیں، اے اللہ ان کو ہدایت عطا فرما، اگر ہدایت مقدر میں نہیں ہے چن چن کے ختم فرما، پوری دنیا کے لیے ان کو عبرت کا نشان بنا دیجئے، اے اللہ عبرت کا نشان بنا دیجئے، اے اللہ ہماری اولادوں کی ہماری نسلوں کے ایمانوں کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ اس ایمان کی دولت جو آپ نے ہمیں عطا فرمائی ہے بڑی قیمتی دولت ہے، اس کو بچا کر قبر تک لے جانے کی توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ بھائی الطاف صاحب جو یہ محنت کرتے ہیں کوشش کرتے ہیں ان کی اس محنت اور کوشش کو قبول فرمائیے، کامیاب فرمائیے، مزید ترقیاں عطا فرمائیے، اے اللہ مزید ان کو ترقیاں عطا فرما کر ان کے تمام پروگراموں کو کامیاب فرمائیے، اے اللہ ہم سب کو اپنی رضا اور محبت کا راستہ آسان فرمائیے، مرنے سے پہلے سچی توبہ عطا فرمائیے، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما لیجیے، ہمارے بڑے جتنے بھی دنیا سے جا چکے ہیں اللہ سب کی مغفرت فرما لیجیے،
हमारे वालदैन की, हमारे अहल वयाल की, आजीज़ वक़ार रिश्तेदार दोस्त अहबाब असातिज़ा मशायख़ हमारे सिलसिले के बुजुर्ग तेरा दीन का काम करने वाले ए अल्लाह जितने भी हैं सब की मग़फ़रत फरमा, जो दुनिया से जा चुके हैं अल्लाह उनकी कब्रों को ठंडा फरमा, उनकी कब्रों को रोशन फरमा, और जो बड़े हमारे हयात हैं ए अल्लाह उनका सया तादीर हमारे सनों पर कायम दायम फरमा, जब मौत का वक्त आए तो हम सब का खात्मा ईमान पर फरमा दीजिए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम وتوب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين।